हेलो मिस्टर विकेश, आपका कॉल आ रहा है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर विकेश बॉस, आपसे किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है, प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकालिए और जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर विकेश बॉस, कहाँ पे हो आप? आपसे किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है विकेश जी, प्लीज पिक अप द कॉल। विकेश बॉस, आपका कॉल का घंटे बहुत ही देर से रिंग हो रहा है, प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकालिए और जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा।